मसूम में स्कूल के बच्चे दहशतगर्दी का निशाना बन गए। सिविल अस्पताल चौक के करीब धमाके में पुलिस एहलकार और 5 बच्चों समेत 7 अफराद जान बहक। 4 पुलिस एहलकारों समेत 22 अफराद जख्मी, 13 शदीद जख्मी, कोयटा मुंतकिल। धमाके से पुलिस मोबाइल तबाह, रिक्शों को भी नुकसान पहुंचा। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। पुलिस के मुताबिक धमाका खेज मवाद मोटरसाइकिल में नस्ब और रिमोट कंट्रोल था। वज़ीर आज़म, कायम मकाम सदर, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मजम्मत। रिपोर्ट तलब कर ली। हुकूमत का इस्तार दहशतगर्दी एक्ट 1997 में तरमीम का फैसला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी तरमीमी बिल आज कौमी असम्बली में पेश करेंगे। इजलास जारी। अरकान कौमी असम्बली के नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में शामिल होने पर तवज्जो दिलाओ नोटिस भी एजेंडे का हिस्सा। जजेस की तादाद में इजाफे और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम के बिल एजेंडे में शामिल नहीं। सनत का इजलास भी जारी। पीटीआई एहतजाज के दौरान गिरफ्तार एहलकार रिहाई के बाद पेशावर पहुंच गए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने फूल निछावर करके इस्तकबाल किया। एहलकारों को 1 स्टेप प्रमोशन और 1 माह की बोनस तनख्वाह देने का ऐलान। रिहा होने वालों में रेस्क्यू पुलिस और बल्दिया के एहलकार शामिल। ये भी मुझे बता दें कि ये 4 लाख लोग जो लेकर आ रहे हैं, इन लोगों को भी बताएं कि वो हुकूमत का गिरेबान पकड़ने आ रहे हैं या उन लोगों की पांव पड़ने आ रहे हैं कि हमें माफ कर दें। किसके लिए लेकर आ रहे हैं, पहले क्लैरिटी ले आए। और ये जो भड़के हैं ना, ये हम सुन रहे हैं जब से अदम इत्मीनान आया है। हर चीज भुगत ली है। गंडापुर, पहले तय कर लें कि हुकूमत का गिरेबान पकड़ने आ रहे हैं या पांव पड़ने। नून लीग के रहनुमा तलाल चौधरी की 365 न्यूज के प्रोग्राम हेड ऑन में गुफ्तगू। कहा, अदम एतमाद के बाद ये लोग सिर्फ भड़के मार रहे हैं। इनमें हिम्मत होती तो SCO कॉन्फ्रेंस रोक कर दिखाते। अदलिया जो है वो पार्लियामान के जेर असर आ जाए, और इसलिए आपने ये अमेंडमेंट किया है। बातचीत हो जाती है खान साहब की हुकूमत के साथ, कोई हल निकलता है तो ये भी खुशाइन बात होगी, इसमें कोई बुरी बात नहीं होगी। इलेक्शन से पहले जो पार्टियां बनती हैं वो एक खास मकसद के लिए बनती हैं, वो इलेक्शन के लिए होती हैं। हमारा मकसद किसी से लड़ाई करना नहीं है, हमारा मकसद किसी को बुरा कहना नहीं है, किसी को चोर कहना नहीं है, किसी को डाकू कहना नहीं है। आईनी तरामीम इंसाफ के लिए नहीं, अदलिया को कंट्रोल करने के लिए है। बानी PTI की डील हो जाए तो कोई बुरी बात नहीं। पाकिस्तान को 6 या 8 खानदानों नहीं चलाना है तो मुल्क आगे नहीं बढ़ेगा। साबिक वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल की 365 न्यूज के मॉर्निंग शो राइज एंड शाइन में गुफ्तगू। कल इलेक्शन से कबल बनने वाली पार्टियों का खास मकसद होता है। हमारा मकसद किसी को चोर या डाकू कहना नहीं, पाकिस्तान के निज़ाम में तब्दीली चाहते हैं। वज़ीर आज़म से कतर बिजनेसमैन एसोसिएशन के वफ्द की मुलाकात। वफ्द का तमन्नाई टेक्नोलॉजी और बुनियादी ढांचे की तरक्की के आइंदा मंसूबों में दिलचस्पी का इजहार। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की कतई कारोबारी रहनुमाओं को पाकिस्तान में सरमायाकारी की भी दावत। सदर आसिफ अली जरदारी का पांव फ्रैक्चर। दुबई एयरपोर्ट पहुंचने पर जहाज से उतरते हुए पांव फ्रैक्चर हुआ। डॉक्टरों ने पांव पर प्लास्टर कर दिया। मुकम्मल आराम का मशवरा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सदर आसिफ अली जरदारी को फ़ोन, खैरियत दरियाफ्त की। मौलाना फजल रहमान का बिलावल भुट्टो को टेलीफोन। सदर आसिफ अली जरदारी की जल्द मुकम्मल सेहतयाबी के लिए दुआ। लाहौर की फिजा में आलूदगी बरकरार। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का दूसरा नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 220 रिकॉर्ड। आलूदा शहरों में दिल्ली पहले और बीजिंग तीसरे नंबर पर रहा। टीबी माहिरीन की शहरियों को मास्क पहनने की हिदायत। मेरा नहीं ख्याल स्मोक के तदारुक के लिए ग्रीन लॉकडाउन ज्यादा मौसर होगा। लाहौर हाईकोर्ट में समाअत के दौरान जस्टिस शाहिद करीम के रिमार्क्स। कहा, गुज़िश्ता बरस हमने हफ्ते के 2 रोज दफातर में वर्क फ्रॉम होम किया। स्कूलों को 1 रोज के लिए बंद किया गया। इतवार के रोज मुकम्मल लॉकडाउन के मस्बत असरात आए थे। मोटरसाइकिलों का आलूदगी फैलाने में बहुत बड़ा किरदार है।
स्पीडो बस और वापडा की गाड़ियां भी धुआं छोड़ती हैं। ईरान की इसराइल पर एक और हमले की तैयारियां। ईरानी सुप्रीम लीडर ने इसराइल पर हमले की तैयारी का हुक्म दे दिया। अमेरिकी अखबार का दावा, कहा इसराइल पर जवाबी हमले का हुक्म ईरान पर इसराइली हमलों में नुकसानात की ब्रीफिंग के बाद दिया गया। आलमी मार्केट में पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद महंगा क्यों किया? अवाम सीख पा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के मुंतजर अवाम को हुकूमत का सरप्राइज। पेट्रोल ₹1.35 फी लीटर महंगा। हाई स्पीड डीजल का रेट ₹3.85 बढ़ गया। लाइट डीजल ₹2.61 और मिट्टी का तेल ₹1.48 फी लीटर सस्ता किया गया। FBI अक्टूबर का टैक्स टारगेट भी हासिल करने में नाकाम। इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने का वक्त 980 अरब के मुकाबले में मजमूई टैक्स की वसूली 878 अरब रुपए रही। रवा माली साल के 4 माह का शॉर्टफॉल 194 अरब रुपए हो गया। कराची से जहाज की हैदराबाद मुंतकली का अमल दोबारा शुरू। मोटरवे पुलिस, एविएशन इंजीनियर, सिक्योरिटी और टेक्निकल स्टाफ की निगरानी में जहाज मंजिल की तरफ रवाना। मोटरवे पर ट्रैफिक भी मामूल के मुताबिक रवादवा। गिलगित बल्तिस्तान का डोगरा राज से आज़ादी का दिन। चनार बाग गिलगित में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब। गवर्नर और वजीर आला गिलगित समेत दीगर की शिरकत। जीपी पुलिस के चाको चुबंद दस्ते की सलामी। गिलगित के मकामी गुलकारों ने डोगरा राज से आज़ादी का नगमा जारी कर दिया। अमेरिका में सदारती इंतखाबात की गहमा गहमी। उम्मीदवारों की स्विंग स्टेज पर तवज्जो मरकूज। एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी तेज कर दी। कैमला हैरिस ने कहा डोनाल्ड ट्रंप खवातीन से उनकी आज़ादी छीनना चाहते हैं। ट्रंप भी पीछे ना रहे। न्यू मैक्सिको में रैली से खिताब में कहा कैमला हैरिस जीत गई तो न्यू मैक्सिको गुर्बत के अंधेरों में चला जाएगा। ट्रंप ने सदर जो बाइडेन को भी लूजर करार दे दिया। अमेरिका में सदारती इंतखाबात के लिए कबल वक्त वोटिंग जारी। 6 करोड़ 20 लाख से ज्यादा अमरीकियों ने वोट कास्ट कर दिया। यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा की रिपोर्ट के मुताबिक कैमला हैरिस के हामियों ने रिपब्लिकन्स के मुकाबले में 9 लाख से ज्यादा वोट कास्ट किए। 1 करोड़ 19 लाख से ज्यादा वोट डेमोक्रेट्स के हक में पड़े। 1 करोड़ 10 लाख से ज्यादा वोट रिपब्लिकन्स के हिस्से में आए। स्पेन में सैलाब और बारिशों से तबाही के मनाजर। हलाकतों की तादाद 158 हो गई। मामूलात जिंदगी दरम बरम। मकानात तबाह। गाड़ियां सैलाबी पानी में बह गई। आइंदा 24 घंटे में बारिशों का सिलसिला जारी रहने की पेशगोई।